गंज करा ली है। अज की वीडियो इतों स्टार्ट करते हैं। मम्मी हमने वेखन दे ही चीज़ की कारीगरी वेखो कितनी आ, जिवें आ ना वेखो हाथी दे विच अंदर हाथी है। ये आप उदयपुर तो लिता है, लेकिन यार लिते लिते आप लुटे गए सी। बाकी लोगों को मिलन दिया 100 रुपये का ही 400 लिता, क्योंकि मैं अपनी वोटी दी नहीं सुनी सीरीज नहीं देखी। सुन लो, वेलकम बैक टू दी चैनल, होप यू ऑल डूइंग वेल। लेकिन गाइज यह वैल्यू नहीं गई 400 रुपये की, यह चीज़ बाहर ना घट्टो घट्ट 2-3 हज़ार की बिकनी है। यह जो मतलब कि इन्ना औखा एड्डी ਬਰੀਕੀ ਨਾਲ ਕਾਰੀਗਰੀ ਹੋਈ ਆ ਵੇ। ਤੇ ਇਹ ਆਪਾਂ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਤੋਂ ਇਹ ਬਣਾਇਆ ਸੀ, ਇਹ ਵੇਖੋ ਇਹਦੇ 'ਚ 3D ਆਪਣਾ ਬਣਿਆ ਜੇ, ਸਿਰਫ ਫੋਟੋ ਪ੍ਰਿੰਟ ਹੋਈ ਜੇ। ਤੇ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਦਾ? 5,000 ਦਾ। ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਸਹੀ ਗੱਲ ਆ, ਲੇਬਰ ਕੋਸਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਘੱਟ ਹੈ। ਇਸ ਆਪਾਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬੈਸਟ ਪ੍ਰਾਈਸ, ਕਿਉਂਕਿ ਗਰੋਸਰੀ ਬਿਲਕੁਲ ਮੁੱਕ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਘਰ ਖਾਣ ਨੂੰ ਅੰਨ ਦਾ ਦਾਣਾ ਨਹੀਂ ਬਚਿਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਪੁਰਾਣੇ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਕੱਟੀ ਲੈ ਆਈ ਦੀ ਆ। ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਨਾ ਬੈਸਟ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਬੜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿੱਕਤ ਆ। ਦਿੱਕਤ ਹੈ ਵਾ ਕਿ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਕਾਰਡ 'ਤੇ ਸਿਰਫ 2 ਜਣੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ 1 ਜਣਾ ਜਾਣ ਦਿੰਦਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਨੇਬਰਸ ਤੋਂ ਇੱਕ ਕਾਰਡ ਦਾਰਾ ਲੈ ਲਿਆ ਕਿ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਪੂਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਚੱਲ ਜਾਏਗੀ। ਇੰਨਾ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, 3 ਜਣੇ ਹੀ ਨਾ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਰਹਿ ਗਏ, ਉਹ ਰਹਿ ਗਏ, ਤਾਂ ਉਹ ਰਹਿ ਗਏ, ਤਾਂ ਫਲਾਣ ਰਹਿ ਗਏ। ਤਾਂ ਗਾਈ ਸੁਬਾਹ ਪੜ ਰਹੀ ਸੀ ਬੜੀ ਤਗੜੀ ਬਾਰਿਸ਼, ਤਾਂ ਅਭੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਗਰਮੀ, ਕਿੰਨੀ ਧੁੱਪ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਕਾਰਡ ਰਹਿ ਗਈ ਆ। ਨੰਬਰ 1 ਪ੍ਰਾਇਓਰਟੀ। ਅਤੇ ਗਾਈਸ ਸ਼ੂਟ ਸਾਡਾ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਬੇਬੀ ਸ਼ੂਟ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਉਹ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿਉਂਕਿ ਗਰਮੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਭੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ੂਟ। ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਭਾਅ ਜੀ ਨੇ ਸੁਜੈਸਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੌਸਮ ਠੰਡਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਫਿਰ ਜਾਇਓ। ਅੱਜ ਮੌਸਮ ਵੈਸੇ ਠੰਡਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਤਿਆਰੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਟਿੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਾਈ ਹਾਲੇ ਤੱਕ। ਹੁਣ ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਾਂ 2-3 ਦਿਨ 'ਚ ਕਰਾ ਲਾਂਗੇ, ਨਾਲੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚਣਾ ਕਿ 2 ਦਿਨ 'ਚ ਕਰਾ ਲਈਏ। ਗਾਈਸ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਕੈਨੀ ਆ ਸੈਨੇਟਾਈਜ਼ਰ ਦੀ ਪੂਰੀ ਵੱਡੀ ਲੈ ਲਈਏ 5 ਲੀਟਰ ਦੀ। ਅੱਗੋਂ ਮੰਮੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤੇ ਭੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਣ ਲਓ, ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਰਤਾ ਪਿਆ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਮੈਂ ਉਹ ਲੈ ਲਈਏ ਸਸਤੀ ਆ, ਉਵੇਂ ਆਪਾਂ 250 ml 100 ਰੁਪਏ ਦੀ ਲੈ ਲਈਏ। ਉਹੀ ਖਾਣਾ ਗਾਈਸ। ਆਹ ਚੀਜ਼ ਸਭ ਤੋਂ ਮੇਨ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਗਰਮੀਆਂ 'ਚ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅੰਡਰਆਰਮਸ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਪੈਡੀ ਸਮੈਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਯੂਜ਼ ਕਰੀਦੇ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਫਿਰ। ਨਵੀਂ ਪੈਕਿੰਗ ਆ ਗਈ, ਅਚਾਰ ਆ ਹਲੇ ਉਹ ਲੈਣੇ ਆ, ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਵੱਧ ਲੈ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿਤੇ। ਗਾਈਸ ਹੁਣ ਬੜੀ ਤਗੜੀ ਦੁਬਿਧਾ 'ਚ ਪੈ ਗਏ ਹਾਂ। ਆਹ ਵਾ 300 ਗ੍ਰਾਮ ਵਾਲਾ ਅਤੇ 150 ਰੁਪਏ ਦਾ, ਉਹ 1 ਕਿਲੋ ਵਾਲਾ ਅਤੇ 500 ਰੁਪਏ ਦਾ। ਪਰ ਆਪਾਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਆਹ ਵਾਲਾ ਲਈਏ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨੂੰ ਰੱਖਾਂਗੇ ਕਿਤੇ, ਫਰਿੱਜ ਝਾੜੇ ਇੰਨੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਈ, ਫਰਿੱਜ ਨਵਾਂ ਲੈਣਾ ਪੈਣਾ ਇਹਦੇ ਲਈ। ਟਾਈ ਲੱਲੇ ਨੇ ਵੇਖ ਲਿਆ, ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਵਾੜ ਲਾਂਗੇ। ਮੰਮੀ ਮੰਮੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਦੀ ਧੜਕਣ, ਮੰਮੀ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਚਾਹ, ਸਵੇਰੇ ਚਾਹ, ਰਾਤੀ ਚਾਹ, ਸ਼ਾਮੀ ਚਾਹ, ਸੌਣ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਚਾਹ। ਗਾਈਸ ਗਰੋਸਰੀ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਇਜ਼ ਡਨ, ਤਾਂ ਅਭੀ ਆਏ ਹਵੇਲੀ। ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਜਬ ਗਰੋਸਰੀ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਹੋ ਤੋ ਹਵੇਲੀ ਤੋ ਹਮ ਜ਼ਰੂਰ ਆਤੇ ਆਤੇ ਹਾਂ, ਤੋ ਯਹਾਂ ਸੇ ਹਮ ਅਭੀ ਖਾਏਂਗੇ ਦਾਲ। ਹਵੇਲੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਵੇ ਨਾ, ਬਸ ਬੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁਆਰਟਸ ਪੜਨ, ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਇੰਨੇ ਐਂਡ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮੈਂ ਵਿਖਾਇਆ ਵਾ, ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਆਵੇ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕਰੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵੀ। ਹਵੇਲੀ ਦੇ ਕੁਆਰਟਸ ਐਂਡ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਐਂਡ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂ ਚ ਵੀ ਇੱਕ ਐਂਡ ਬੜਾ ਬੜਾ ਲਿਖਿਆ ਜੇ। ਇੱਕ ਸੁਣਾਓ, ਸੱਸ ਆਪਣੇ ਜਵਾਈ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਪੁੱਤ ਅਗਲੇ ਜਨਮ ਵਿੱਚ ਕੀ ਬਣੇਗਾ ਵੀ, ਤੇ ਜਵਾਈ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਛਿਪਕਲੀ ਬਣੂਗਾ, ਤੇ ਸੱਸ ਕਹਿੰਦੀ ਪੁੱਤ ਉਹ ਕਿਉਂ, ਕਹਿੰਦਾ ਜਵਾਈ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਕੁੜੀ ਸਭ ਛਿਪਕਲੀ ਤੋਂ ਡਰਦੀ ਆ, ਅਗਲੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਡਰਦੀ। ਮੈਂ ਕੋਕਰੇਜ ਬਣੂ, ਤੁਸੀਂ ਕੋਕਰੇਜ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਅਰਜੇ ਵਿੱਚ ਨੂੰ ਕੋਕਰੇਜ ਤੋਂ ਡਰਦੀ ਹੋ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਟੀਚਰ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਨਾਲੇ ਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਹੈਪੀ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦਾ PhD, ਟੀਚਰ ਕਹਿੰਦੀ ਕੀ ਉਹ ਕਿਵੇਂ, ਹੈਪੀ ਸਿੰਘ ਪਜਾਮਾ ਹੋਲਡਿੰਗ ਡਿਵਾਈਸ। ਪਜਾਮਾ ਹੋਲਡਿੰਗ ਡਿਵਾਈਸ PhD ਦੀ, ਉਹ ਵੀ ਨਾਲੇ ਨੂੰ ਫਿਰ ਨਾਲਾ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ। ਅੱਛਾ ਉਹ ਨਾਲਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਗਲੀ ਨਾਲੀ ਨਾਲੀ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਨਾਲਾ ਯਾ ਡੋਰ ਬੰਨਣ ਵਾਲਾ ਢਿੱਡ ਦਾ। नेक्स्ट डे इन द मॉर्निंग गाइस, कल हम जब उधर गए थे ना खाना खाने, तो मम्मी की अचानक से तबीयत ख़राब हो गई, फिर हमने कुछ शूट ही नहीं किया यार। पर फिलहाल अभी ठीक है, मम्मी की ना शुगर ज़्यादा हो गई थी, तो आके गोली गोली खिलाई है, दवाई दवाई खाई है, तो बिल्कुल ओके फिट फाइट हो गए हैं। हमने सोचा था उधर से कुछ खा पी के फिर हम ना आगे निकल जाएँ ब्यास की तरफ, जाके ब्यास देख दूँ खाएँ, ठंडी ठंडी हवा ले आएँ, क्योंकि घर पर बैठे बैठे बोर हो चुके हैं और आप भी देख देख के बोर हो गए होंगे। हमने सोचा था बाहर का कुछ दिखाएँ, लेकिन गाइस फिर उसकी वजह से हम घर को सीधा ही वापस आ गए, कुछ शूट नहीं किया।
तो अभी मैं जा रहा हूँ अपने हेयर कट करवाने। मैं क्या अपने पास एक ना कूपन पड़ा हुआ है कलर लॉन्च का, तो जाके मैं इस बार अच्छी जगह से हेयर कट करवाता हूँ। तो हेयर कट से पहले गाइस मैं जा रहा हूँ कुछ सामान लेने। आपको पता है कि शूट के लिए हम कभी भी निकल सकते हैं, आज तो पर बहुत ज़्यादा गर्मी है, आज मुश्किल ही है, लेकिन जब भी हम निकलेंगे मैं क्या उससे पहले हम अपना सारा कुछ रेडी रख लें। दो चार बैलून लेने वाले थे और एक दो प्रॉप्स लेने वाले हैं, पहले मैं वो जाके ले आऊँ। गाइस तरपाल हमने इसलिए लिया है क्योंकि हमारी सेक्सी कुली, आपको पता है मानसून सीजन आ रहा है आगे, तो सेक्सी कुली से थोड़ी थोड़ी लीकेज हो जाती है, उसको लीकेज को रोकने के लिए हमने ये तरपाल और बाकी डेकोरेशन वाला सामान भी बड़ी मुश्किल से टूटे टूटे पीसों में मिला। अभी देखते हैं वो जो चीज़ हम चाहते हैं वो बनती है कि नहीं बन पाती। गाइस तरपाल लेने के चक्कर में मैं बहुत ज़्यादा लेट हो गया हूँ। अपॉइंटमेंट थी 3 बजे की और 3 तो मुझे रास्ते में अभी घर से निकला हूँ, 3 तो अभी बज गए हैं, तो कैसे पहुंचूंगा टाइम पर। और पल्ला साहब बोलते हैं कि अगर अपॉइंटमेंट जब ली हो तो उस टाइम पर ना जाओ तो वो बाद में 1 घंटा वेट कराते हैं। हाउज योर बॉयज लुकिंग गाइस? पुराने बढ़िया वाल कटे हैं भाई एंडा, लेकिन मेरे वो जिसको मैं कटाना वो भी बढ़िया कटते, पर इन्हें ज़्यादा बढ़िया कटे हैं। जितना ने लगे कमेंट सैक्शन से जरूर दस्यो। हूँ छेती छेती चलिए पल्ला साहब की एक चीज़ होर लैके जानी है। शहर में डंडोरा बगल में छोरा, हमारे माइन के पास ही वो मिल गया। आप कभी इधर खज्जल होने कभी उधर जाने, माइन शॉप एंड है, माइन शॉप तो हर कुछ डेकोरेशन ये वो टायरा शहरा सब मिल जाता। गाइस रीच एट होम, आते आते थोड़ा टाइम लग गया तो मैंने ना कैब डाल लिया। अभी आप तो कैब पे देख रहे होगे कि ऐसे लग रहा होगा जैसे मैंने गंज करा ली है, तो हूँ मैं पल्ला साहब ना मम्मी ना कर लेंगे प्रैंक। बड़े मेरे गाला कट दिया वा क्योंकि कल आपा कि बड़ी जरूरी जगह जाना वा, तो उत्ते जो कहना गंज हो गई यार कहना इतने जलूस कटाते जी मेरा। पल्ला साहब मैं कटिंग कराया, कटिंग एड्डी खतरनाक कराई ना तुम इमेजिन नहीं कर सकते, एड्डी एंड कटिंग कराई मैं पूरी स्टेप फार्मिंग पूरी ऊपर जवाब वाला साहब उत्ते मेरा पोपड़ो चलिया ही। वो मैं पहले उत्थे गया तो उत्थे एक अगे लेडी कोई स्ट्रगलिंग करन दी उन्होंने कि मैडम मैं कूपन, वो कहते कूपन तो यूज होना जो तुम कोई सर्विस भी लवोगे बोनस कूपन। मैं डर गया मैं क्या गए 250। फिर गाइस मैं थ्रेडिंग कराई है तो वो 80 रुपये ले लिए थ्रेडिंग दे, हाँ तो 3 12 मैं 3 करा लड़ी मेरे बाल भी थोड़े जे इन्ने जी बाल प्लस बाल मेन मोटिव ते आओ मोटिव ना बुलाओ बाल इन्हें एंड कराए ना माता तेरे पुत्र ने गंज कराती हूं। चल करूं बात 50 रुपये कट ओवर एक्टिंग के विच छोटी क्लास 11वीं पढ़ते गजनी पाए गजनी एंड कट कराई गल भैया भला साहब ज्यादा एंड पै बाल कट दे मेरे सची अवेल तुम दिख नहीं रहा ज्यादा गल बात हो रहा है मौसम चेंज हो रहा है कभी बारिश कभी धूप ऐसे, तो इसलिए मैं सोच रहा हूँ स्किन केयर की जाए और स्किन केयर की जाए कुछ नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ कि जो हमारे बचपन में मगर जो हमारे बड़े हैं वो यूज़ करते होते थे जैसे कि टर्मेरिक सैंडलवुड ये सब। और ऐसे ही मैं एक नया प्रोडक्ट के बारे में बता रही हूँ आपको, व्यायाम आयुर्वेदिक हल्दी एंड चंदन सूदिंग पैक। ये पैक नेचुरल क्यों है क्योंकि इसमें टर्मेरिक और सैंडलवुड पाउडर ऐड है। गाइस ये पैक लगाने से आपकी स्किन बहुत स्मूथ हो जाती है, बड़ी सूदन हो जाती है और आपको इन्फ्लेशन से रिलीफ मिलती है, और जब आप अप्लाई करोगे उससे स्किन भी नेचुरल रहेगी। साइड प्रोडक्ट्स मोस्टली नेचुरली मेड होते हैं। ये पैक लगाने के लिए पहले आपको मगर 2-3 स्पून पाउडर देना, उसमें थोड़ा वाटर ऐड करना है, उसकी पेस्ट बना के फिर फेस पर 10-15 मिनट्स अप्लाई करना।
हेयर के बाद मैं यूज करूंगी दिस व्यायाम आयुर्वेदा की फेस क्रीम। मैं सेफ्रन मंजीठा एंड टर्मरिक एक्सट्रैक्ट अच्छे से मसाज करनी है सर्कुलर मोशन में। ये अप्लाई करने से आपके स्किन की जितनी भी प्रॉब्लम्स है, कोई भी रिंकल्स की प्रॉब्लम, स्किन पिगमेंटेशन, एवरीथिंग सबको रिजॉल्व कर देगी। ये क्रीम आपके जड़ से सारी प्रॉब्लम्स को मिटा देगी और ये क्रीम आपके स्किन को ब्राइट करने में बहुत हेल्प करती है और वो भी डीपली, जिससे आपकी स्किन रेडिएंट हेल्दी लगती है। गाइस हल्दी चंदन सुंदरिंग पैक ला गया ना, मुंह है कुरल कुरल गोरा चिट्टा हो गया मेरा यार। हुण गाइस आपां बाहर चले हैं, लेकिन बाहर जाने तो पहले यार जिहड़ी चीज़ नूं गोरा कीता वा उहनूं प्रोटेक्ट तो करना ही पैना ना। मैं तुहानूं दस रही हां डर्मा डॉग दी सन प्रोटेक्शन जेल क्रीम जो कि एस पी 50 हैगी है, तो ये लगानी बहुत इंपॉर्टेंट है। जो कि कितने बाहर जाओ मतलब कि समर के फ्रीमनेस पहले स्किन पर अप्लाई करना ही पैना, मतलब करना ही चाहिए वा तेरे स्किन ने, नहीं तेरी स्किन पर हार्मफुल रेस पैनी तेरी स्किन डैमेज कर देंगे या तेरी स्किन यूवीए यूवीबी रेस तो प्रोटेक्ट कर दी। क्रीम का टैक्सचर इन्ना स्मूदन हैगा वा ना कि यह लगा तेरी स्किन पूरी वाइटिश नहीं होंगी भी। ये वाली क्रीम आपकी स्किन में प्रॉपरली अब्जॉर्ब हो जाती है और ये आपको पोल्यूशन और डर्ट से बचाती है। इस पल्ला साहब ने अपनी स्किन केयर तो तुम दसती है, लेकिन अजकल मेरा भी फेस तुम बड़ा ग्लो ग्लो दिखने आना वा। मैं भी गाइस डर्मा डॉग की स्किन ग्लो फेस एसेंस यूज करना है, यूज करना मेरी स्किन ग्लोई ते रेडिएंट लगती है। ये सिरम यूज करना ताड़ी स्किन सारी इवन टोन होंदी है ते ताड़े ब्लैक स्पॉट सारे दूर हो जाते हैं। स्किन नु हाइड्रेट करता वा ते नेचुरली मॉइस्ट करता। ये यूज करना ताड़ी स्किन कॉम्प्लेक्शन ब्राइट होंदी है ते ताड़े पोर्स नु मिनिमाइज करता। डर्मा डॉग के प्रोडक्ट सारे सल्फर ते पैराबेन फ्री है, जिन्हें भी लेने होन गाइस लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। तरपाल चढ़ाना आप ड्रॉप करती है क्योंकि उसके लिए ना दो बंदे चाहिए ने, एक साइड एक बंदा फड़े एक साइड खोले फिर उन्होंने उत्थे रखे। मैं कला कि कराँगा मम्मी को पौड़ियाँ से चढ़िया नहीं जाना। तो हूँ जिते गाइस आप चले हाँ उत्थे हजे अभी तुम नहीं लैके जा सकते, वो तुम हूँ आने वाली वीडियो दसांगे। तो फिर गाइस अज्ज की वीडियो इन्नी रखते हैं, अगर वीडियो पसंद आई है स्मैश द लाइक बटन, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। आपको मिलेगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए आस्ता लिवास्ता। और साथ में गाइस वो जो लिंक इन डिस्क्रिप्शन जाके चेक करो, उनकी पर्पल ऐप पर और भी बहुत सारे ऑफर्स चल रहे हैं ब्यूटी प्रोडक्ट में। तो अभी मिलेंगे अगली वीडियो में, चाओ बाय बाय टेक केयर। वीडियो मैं बाद में बनावा, पहले मैं कर ला।